कर्म करने जाओ और कांड हो जाए, ये जो अल्फाज है और ये जो डायलॉग है आई गेस मेरे ही लिए। लाइक हम इतने बड़े क्लमसी इंसान हैं कि हम कुछ करने जाते हैं कुछ हो जाता है। तो आज रमज़ान था, तो रमज़ान मुबारक सबको। और आज हम लोगों ने सोचा कि रमज़ान की शुरुआत हम लोग कुछ एक अच्छे से डिश से करते हैं। तो अफ्तार में तो हमने काफ़ी चीज़ें बनाई थी बट जिसका हम लोग रिकॉर्ड नहीं कर पाए वीडियोज़ एंड ऑल। बट शाम में हम लोग रात में सोचे कि हम लोग कुछ अच्छा बनाते हैं। तो आज हम लोग ने पुलाव बनाया था, चिकन पुलाव। तो चिकन पुलाव के लिए हम लोग चिकन को अलग मैरिनेट करके फ्राई करते हैं एंड देन आलू मसाला और एक दो चिकन के पीसेस को अलग हम लोग ग्रेवी बनाते हैं उसका, क्योंकि हमें साथ में चिकन नहीं पसंद है। काफ़ी अजीब सा लगता है वो हम लोग को, लाइक हमारी फैमिली में। और तो इसके लिए हम लोगों ने सबसे पहले चिकन को कुछ बेसिक मसाले के साथ मैरिनेट कर दिया था एंड देन आलूओं को फ्राई कर लिया था। और फिर ग्रेवी के लिए हम लोगों ने कुछ प्याज को फ्राई किया लाइट गोल्डन ब्राउन एंड देन इसमें हमने मसाला ऐड किया था, गार्लिक एंड जिंजर का पेस्ट, और उसमें अनियन भी था। और फिर इस मिक्सचर में हमने सेम वही बेसिक मसाले जो थे वो उसको ऐड किया एंड देन और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने इसमें आलू को ऐड कर दिया था। और फिर साइड में हमने जो मैरिनेट चिकन था उसको एक कढ़ाई में तेल डालकर उसको भी फ्राई करने के लिए छोड़ दिया था। और जब तक ये दोनों चीज़ें हमारी फ्राई हो रही थी साइड बाय साइड, मैंने तो एक तरफ हमारा चिकन का मसाला अलग से रेडी हो रहा था और एक तरफ हमारा चिकन मैरिनेटेड जो था वो फ्राई हो रहा था। इसी दौरान मैंने चावल ले लिया था पुलाव बनाने के लिए। तो परफेक्ट पुलाव का ट्रिक यही है कि जितना अमाउंट में आप चावल लो एग्जैक्ट उसका डबल अमाउंट में आप पानी लो, सो दैट पुलाव काफ़ी अच्छा बनता है। मतलब ज़्यादा उसमें पानी नहीं रहता है और उसके चावल भी काफ़ी खिले खिले रहते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर चावल के पानी में नमक और तेज़पत्ता और गरम मसाला डाला था, जो भी खड़ा गरम मसाला था मेरे पास। और फिर चावल को वो गरम पानी को अलग कर दिया था मैंने। जब गरम हो गया था पानी देन मैंने एक पॉट में तेल डालने के बाद कुछ अनियंस फ्राई कर लिए थे। देन अनियन को मैंने साइड कर लिया और फिर उसी पॉट में मैंने चावल डाल दिया था पुलाव का। ये चावल को मैंने अच्छे से 2-3 बार वॉश करके डाला था। और ये चावल में जब अच्छे से चावल फ्राई हो गया था तो मैंने इसमें वो पानी जो रेडी किया था उसको डालकर अच्छे से कुक कर लिया जब तक ये चावल मेरा अच्छी तरह से पक नहीं गया था। मैं 2-3 बार चेक कर रही थी। देन इसको मैंने जो प्याज मैंने फ्राई किया था उससे गार्निश कर दिया था और यह हमारा चिकन पुलाव की रेसिपी कंप्लीट हो गई। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अगर आप लोग इतनी दूर तक आए हैं तो आई मस्ट से यू हैव वेरी